शहर में? पानी का स्थिति यह है शहर में कि 4-5 दिन बीतने के बाद भी शहर का स्थिति नरकीय है और आपके सामने दिखाई दे रहा है कि अभी तक जल जमाव इसी तरह पड़ा हुआ है, जल का निकासी नहीं हो पा रहा है। इसके लिए कई रोगों का उत्पत्ति होती है जल जमाव से। लग रहा है जैसे कई जगह तो नाव चला रहा है लोग। नाव चल ही रहा है, अभी चले जाइए न्यू एरिया में, गुलशनी पूरा डूबा हुआ है, न्यू एरिया पूरा डूबा हुआ है। उधर चले जाइए आदर्श कॉलोनी में पूरा एकदम लग रहा है कि एकदम झील का तब्दील हो गया है आदर्श कॉलोनी पूरा। घर से निकलना मुश्किल है हम लोगों का। 3-4 दिन हो गया आपको। अब तो प्रशासन लापरवाह है, अब इसके लिए प्रशासन ही जिम्मेदारी लग ली है।